क्या आपको पता है कि एरोप्लेन में किस प्रकार का ऑयल डाला जाता है? अगर आप ये सोचते हैं एरोप्लेन में बाकी गाड़ियों की तरह डीजल या पेट्रोल डाला जाता होगा तो ये गलत है। एरोप्लेन में एक अलग प्रकार का ऑयल डाला जाता है जिसे जेट फ्यूल कहते हैं। जेट फ्यूल एक विशेष प्रकार का ईंधन होता है जो पेट्रोल और डीजल से कई गुना महंगा होता है और ये शुद्ध केरोसिन से बनाया जाता है। ये दो प्रकार का होता है, जेट वन, जेट ए वन। जेट वन -40 डिग्री पे जम जाता है, जेट ए वन -47 डिग्री पे जम जाता है। एरोप्लेन में हमेशा जमीन से 8 से 12 किलोमीटर की ऊंचाई पे उड़ती है, तापमान माइनस में होता है। इसी चीज को ध्यान में रखते हुए एरोप्लेन में जेट फ्यूल यूज किया जाता है। अगर वीडियो पसंद आए तो